हेलो दोस्तों, आप लोग का स्वागत है इलेक्ट्रिकल टिप्स में। तो आज मैं बताने वाला हूँ कि मिक्सर अगर आपका कभी चल रहा है कभी नहीं चल रहा है तो इसमें समस्या क्या हो सकता है। ठीक है, तो यहाँ पे हमने 220 वोल्ट की सप्लाई दिया और यहाँ पे देख सकते हैं कभी ऑन हो रहा है कभी नहीं हो रहा है। ठीक है, और यहाँ पे बिल्कुल नहीं चल रहा है। ठीक है, तो इसको ओपन करेंगे और ओपन करके आपको मैं दिखाऊंगा क्या फॉल्ट है इसमें। ठीक है, तो सबसे पहले हम लूज कनेक्शन देखेंगे, हमारा लूज कनेक्शन बिल्कुल नहीं होना चाहिए। ठीक है, और यहाँ पे हम कार्बन को बाहर निकालेंगे और देखेंगे। ठीक है, क्योंकि हमारा जब कार्बन लूज हो जाता है देख सकते हैं यहाँ पे हमारा कार्बन खराब हो चुका है। ठीक है, तो फटाफट इसमें यहाँ पे देखने को मिलेगा कार्बन हमारा खराब हो चुका है, जिसकी वजह से कभी सप्लाई आर्मेचर पे जा रहा है कभी नहीं जा रहा है। ठीक है, तो यहाँ पे नया वाला आर्मेचर लगा के कंप्लीट मैं आपको दिखाऊंगा। ठीक है, तो एक बार इस तरह का फॉल्ट हो तो आप सबसे पहले कार्बन की चेकिंग कर ले या फिर लूज कनेक्शन की चेकिंग कर ले। ठीक है, तो अगर लूज कनेक्शन होता है तभी हमारा कभी मोटर चलता है कभी नहीं चलता है। ठीक है, तो इस तरह से हमने कार्बन को चेंज कर दिया, चेंज करके आपको चला के दिखाऊंगा। तो यहाँ पर जैसे कितना अच्छे से चल रहा है, देखने के लिए बहुत धन्यवाद।